मॉर्निंग। क्या हालचाल। इट्स डे 5। आज अभी तक आई गेस 4 व्लॉग्स अपलोड हो गए हैं और इट्स अ गुड फीलिंग। ठीक है, व्यूज़ वगैरह कम है, हर चीज़ है, ठीक है, नो इश्यूज़ विद दैट। आई न्यू उसमें टाइम लगेगा ग्रो करने में अभी इसको, तो इट्स ओके। मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है टू बी ऑनेस्ट एंड टू स्टार्ट द डे विद। मेरी पिछले 2 दिन से तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है। मेरे को कोल्ड कफ सब कुछ है, फीवर नहीं है लकीली। मैक्सिमम टेम्परेचर जो गया वो पहले दिन खाली 99 तक गया था, उसके आगे तो कुछ हुआ नहीं। बट हाँ, थोड़ी सी हालत टाइट है, बट कोई बात नहीं। नॉट टू गेट बॉक डाउन बाय दैट। काम अभी भी हम आगे, मैं अभी अपना 4था व्लॉग एडिट कर रहा हूँ जो मैं आज डालूँगा। ये वाला व्लॉग कल आएगा। अभी तक मैंने कोशिश करी थी, मैंने प्लान करा था कि 100 डेज़ 100 व्लॉग्स करूँगा, बट पहले में ही आई गेस 3rd डे मेरा मिस हो गया। 3rd डे मिस हुआ, फिर 4th डे मिस हुआ, आज 5th डे है। तो कोई बात नहीं, ठीक है, धीरे धीरे ऐसे से ही शुरुआत होती है। बट आई विल ट्राई माई बेस्ट कि आगे वैसा ये वाली चीज़ कुछ ना हो। आई ट्राई टू कीप माई व्लॉग एज शॉर्ट एंड सिंपल एज पॉसिबल। ज़्यादा लंबे, ज़्यादा बड़े व्लॉग्स अभी एकदम से स्टार्ट नहीं करूँगा, और एक बारी थोड़ा कोशिश करूँगा और व्लॉग्स और थोड़े देख के कि अपने मतलब जो व्यूज़ हैं और हर चीज़ है वो कैसे और इम्प्रूव कर सकता हूँ और कैसे बढ़ा सकता हूँ अपने नंबर्स को। तो चलिए फिर आगे का कुछ करते हैं। अभी तक मैंने सिर्फ चाय पी है। मम्मी और चेरी घर पे नहीं है, वो लोग आज जलंधर गए हैं दादी के साथ, रात तक वापस आएंगे। तो कूपर और मैं, कूपर भाई साहब यहाँ पे ये रहे, और मैं, हम लोग आज घर पे, डैड ऑफिस चले गए हैं। मेरा आज एक शूट था जो मेरे को चेंज कराना, आगे पोस्टपोन कराना पड़ा ट्यूसडे के लिए, क्योंकि तबीयत का हिसाब ठीक नहीं था। चलिए फिर मिलते हैं आपको थोड़ा आगे। बाय बाय। हेलो, आई एम बैक। सो आज ज़्यादा कुछ है नहीं करने के लिए। एक तो मेरी तबीयत ख़राब है, दूसरा कोई घर पे है नहीं। सिंस कोई घर पे है नहीं तो मैं कहीं बाहर गया नहीं हूँ। तो आज का जो भी ब्लॉग होगा वो इस 4 दीवारी के अंदर रह के ही होगा मोस्ट प्रॉब्ली। मैंने बस अभी अपना व्लॉग ख़त्म करा एडिट करना, मैं और 10-15 मिनट में उसको अपलोड करूँगा। और उसको अपलोड करने से पहले शायद एक चीज़ बोलूँगा, उनको थंबनेल क्रिएट करना है। उसका थंबनेल क्रिएट करके उसको अपलोड पे लगाऊँगा, और उसके बाद फिर शायद 1 घंटा सोऊंगा, बिकॉज थोड़ी सी अभी भी टायर्डनेस है, ऊपर से नाक बंद है, तो इरिटेशन हो रही है थोड़ी सी। हाँ, बारिश हो रही है, ये अच्छी चीज़ है बस कि थोड़ा मौसम अच्छा हुआ है। बट ये मौसम के चक्कर में मेरे को टेंशन है, बिकॉज सुबह भी मैं बारिश में गीला हुआ, कूपर को वॉक पे लेके जाना था, तो उस वजह से तब भी गीला हुआ। अभी भी शाम को 4-5 बजे जब होगा तब भी मेरे को जाना पड़ेगा इसको वॉक पे लेके। आई जस्ट होप उस टाइम बारिश ना हो रही हो, थोड़ा सूख जाए, वरना जो मेरे को लग रहा है कि मैं हो सकता है कल तक ठीक हो जाऊँ, कम ही चांसेस होंगे। फिर अगर फिर भीगा हूँ तो मेरे को आदत है एसी में सोने की बढ़िया। मैं 2 दिन से बिना एसी के सो रहा हूँ पंखे में। 2 वेदर अच्छा है, उतनी दिक्कत होती नहीं है, बट फिर भी लेट्स सी व्हाट हैपन्स। तब तक के लिए बाय बाय। सो द वीडियो इज़ फाइनली अपॉन रेंडरिंग, और 10-15 मिनट में व्लॉग रेडी हो जाएगा। मैं बस अब सोने जाऊँगा थोड़ी देर के लिए, क्योंकि थोड़ा अनईजीनेस फील हो रही है। बारिश रुकने का नाम नहीं है, अभी भी हो रही है। तो आज शाम को भी कूपर को बारिश में वॉक कराने लेके जाना पड़ेगा। ये भी मज़ा है, बीमार पड़ने का पूरे आशंका है। ऑलरेडी कोल्ड है ही मेरे को,
मुझे लग रहा था सुबह भी ठीक हो जाएगा आज के दिन में, बट आई डोंट थिंक सो कि आज के दिन में होगा। और ये बस अब ब्लॉग हो रहा है रेंडर। मौसम जितना अच्छा है उतनी ज़्यादा मुश्किल भी है, पर नो प्रॉब्लम्स। तो मेरी अभी मम्मी से बात हुई थी, तो वो ऑलमोस्ट 6 घंटे में शायद वापस आ जाएंगे। रास्ते में ही है, जलंधर गए हुए हैं, जलंधर से वापसी के रास्ते में है। लेट्स सी वो भी कितने दिन में पहुंचते हैं। 10 बजे तक का ही लग रहा है, 11 बजेंगे मोस्ट प्रॉब्ली उनको आते हुए, बिकॉज उनको पहले विकासपुरी जाना है, उसके बाद फिर द्वारका आएंगे। तो चलिए तब तक के लिए इंतज़ार करते हैं। चलो बाय, मिलता हूँ थोड़ी देर में नींद लेके। भाई साहब बढ़िया अपनी खाने पीने पे इनका ध्यान है, लेकिन इन भाई साहब ने पॉटी नहीं करी आज अभी तक। ये मेरे को थोड़ी देर में अपने नज़ारे दिखाएंगे, इतने बढ़िया तरीके से मस्तियाँ ले रहे हैं। मेरे को थोड़े टाइम में मेरे को भारी पड़ेगा ये कुछ उनका। मैं इसको भी नीचे लेके गया था शाम को कि पॉटी कर ले, लेकिन ना, पॉटी थोड़ी करेंगे ये। कुछ कर लो भाई साहब ने पॉटी करनी नहीं। दे सुसु पे दे सुसु, दे सुसु पे दे सुसु किए जा रहे, पॉटी ना हो रही भाई से। लेट्स सी इन सम टाइम व्हाट हैपन्स। थोड़ी देर में इसको फिर से लेके जाऊंगा नीचे, देखूंगा अगर कर ले तो। बारिश हो रही है सुबह से, इसको मैं नीचे औरतों की लेके जा नहीं सकता। मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि सोसाइटी के अंदर ही, मतलब ब्लॉक, मेरी बिल्डिंग के ब्लॉक में ही कहीं पे ये अपने आराम से कर ले, जहाँ इसको जगह मिल जाए करने के लिए। तो देखते हैं क्या होता है। आज का ब्लॉग कुछ ज़्यादा बड़ा बना नहीं है, कुछ बढ़िया है नहीं, सिंस मैं कहीं बाहर गया नहीं, कहीं हूँ नहीं, घर के अंदर ही हूँ। ना कुछ मैंने बढ़िया खाने को बनाया, ना कुछ। बीमार इंसान बेचारा क्या ही कर लेगा। चलो देखते हैं क्या बनता है इसका। बनेगा तो वही होगा, 5 मिनट से ज़्यादा का नहीं बनेगा ये, 5-6 मिनट से ज़्यादा का जो मुझे लग रहा है। लेट्स सी, चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में आपको। तो ऑलमोस्ट 8 बज गए हैं, ऑलमोस्ट मतलब 8 बज ही गए हैं, और ज़्यादा कुछ आज किया नहीं है। दैट मीन्स देयर इज़ नथिंग इन द व्लॉग टुडे, बट कोई बात नहीं। जब एक चीज़ प्लान करी है तो वो करी है, अपलोड करेंगे तो करेंगे, चाहे जो भी बनाओ, मतलब जो भी रिकॉर्ड हुआ इसको कुछ मीनिंगफुल एडिट बनाकर बनाएंगे कुछ बढ़िया, देखते हैं। लेट्स सी व्हाट हैपन्स। तो कूपर को नीचे लेके तो गया था शाम को, बट भाई ने कुछ किया नहीं, अभी भी सो रहा है बेचारा। बारिश लगातार चल रही है, इसको बाहर लेके जाऊंगा तो ये भी बीमार पड़ेगा, मैं भी बीमार पड़ूंगा और ज़्यादा, जो कि मैं नहीं चाहता दोनों के लिए, क्योंकि ऑलरेडी इसकी स्किन इश्यूज़ कुछ चल रही हैं ऑलरेडी। उसके लिए भी मेडिकेशन में अभी इसको दे रहा हूँ, अगर नहीं ठीक हुई 1-2 दिन में तो उसके लिए भी वेट के पास जाना पड़ेगा। तो देखते हैं क्या होता है, क्या करते हैं, लेट्स सी। बाकी तो रब रखा जी, रब रखा। सो आज तो ज़्यादा कुछ है नहीं आज के ब्लॉग में, इसको यहीं एंड करते हैं। मैं अभी YouTube के ऊपर टॉप गन मैवरिक देख रहा हूँ 4th या 5वीं बारी। मेरी को बहुत पसंद है मूवी। तो बस मम्मी और चेरी भी बस पहुँचे अभी, तो उनको मिलके मैं बस सोने जाऊँगा। वो शायद कूपर को एक बारी और नीचे लेके जाएंगे। अभी मैं तो ऑलरेडी 2 बारी लेके जाके देख चुका हूँ, कुछ फ़र्क पड़ा नहीं, पॉटी इसने करी नहीं है। होपफुली अगर अब ये लोग लेके जाते तो शायद कर ले, लेट्स सी। बाकी चलिए, गुड नाइट, सी यू टुमारो। एंड अगर आप एंड तक बने रहे हो ब्लॉग के तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।
I'll be very grateful of you. If not, तो भी चलेगा, कोई बात नहीं. See you next time. Bye bye.